हे ये देखो मेरे कलेक्टिंग बास्केट। वाओ ये गड्डी बन गया। अब आगे चलो। वाओ ये देखो उधर क्या है। वाओ ये देखो स्कूटर। वाओ एक बहुत ही ब्यूटीफुल स्कूटर। ओके चलो इसको लेते यहाँ। ओके अब चलो कलेक्टर आगे चलो और देखो कुछ और है कि नहीं। ओके चलो चलो ये देखो ये क्या है देखो। वाह एक फायर ट्रक है। वाह एक फायर रेस्क्यू ट्रक। ओके चलो इसको रखते हैं यहाँ और आगे देखो कुछ है कि नहीं। आ, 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 ये देखो एक डीबू एम्बुलेंस। वाओ एक प्राइवेट कोच बस। ओके इसको भी लेते हैं यहाँ और आगे चलो और देखते हैं कुछ है कि नहीं। इधर देखो चलो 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 चलो। हो ये देखो। वाह एक डबल डेकर बस। वाह बहुत ही खूबसूरत डबल डेकर बस। चलो इसको भी लेते हैं यहाँ। अब देखते हैं कि और कुछ है कि नहीं। उधर मुझे लग रहा है कि कुछ देखा है मैंने। हाँ ये देखो ये तो भाई एक डंप ट्रक है डंपर। वाह और इसको भी चलो रखते हैं यहाँ ऐसे। अब चलो अब आगे चलो और कुछ है कि नहीं देखते हैं। चलो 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 ओ वो क्या। ये देखो एक और डीबी एम्बुलेंस बस। वाह और इसको भी चलो रखते हैं यहाँ। अब आगे चलो आगे चल के देखते हैं कुछ और मिलते कि नहीं। ये देखो ये क्या। ओ एक गुड क्वालिटी का डंपर ट्रक। वाओ बहुत ही खूबसूरत डंप ट्रक। ओके चलो इसको रखते हैं यहाँ और इधर देखते हैं इधर कुछ है कि नहीं। चलो चलो ओ नहीं नहीं हाँ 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 ये देखो। हाँ ये तो गाइस डिफरेंट कलर का प्राइवेट कुछ बस है और देखो और कुछ मिलती कि नहीं यार। ओ हाँ हाँ ये देखो। ओ देखा एक एम्बुलेंस। वाह और इसको भी चलो लेते हैं बास्केट में। अब और ढूंढते हैं चलो। नहीं नहीं हाँ हाँ शायद होगा शायद ही कुछ होगा। नहीं नहीं है क्या। मुझे नहीं लगता कि और कुछ है। ओके चलो जितने भी मिल गया वो लेके चलते हैं यहाँ से। ओके गाइस वीडियो पसंद है तो वीडियो को करो लाइक और चैनल को करो सब्सक्राइब। तो चलो चलो बाय बाय।